बस ही वैसे ही चलना है। बस ही चल रहे हैं ना। वो सिम का मैटर है ना, सिम हाँ। और बैटरी का। बैटरी का, सिम का। देते हैं ना भाई। ये 5 एम्पीयर कितने का है? क्या करके? तो 1250 में आएगा यार। थोड़ा सा दे दो यार, थोड़ा सा डिस्काउंट और दे दो यार। जी दोस्तों, कल जैसे मैंने आपको बताया था कि हम जा रहे हैं बैटरी लेने। हम बैटरी लेके आए। ये वो बैटरी अमेज़ोन की, और होलसेल मतलब होलसेल सेलर से हमने लिया है। 1460 रुपये का बोल रहा था, लेकिन पुरानी बैटरी का कट करके उसने 1200 में हमको दिया। बैटरी इसकी 4 साल की वारंटी, 2 साल की तो फुल वारंटी है, और 2 साल में फिर परसेंटेज के हिसाब से जो होता है ना 20% 30%, उसके हिसाब से मतलब 4 साल वारंटी है। तो इसको हम लगाएं। पुरानी बैटरी इसमें चली करीब 6 साल। एक्साइड की थी वो, 6 साल बैटरी चलती पुरानी। और ये है एमरॉन की। तो ये देखते हैं कितना चलेगी। ठीक है, इसको हम लगाएंगे। ये मैंने खोल के रखा हुआ है। डन डन डन। तो गाड़ी स्टार्ट हो गई है। ये गाड़ी है 7.5 साल पुरानी, 2013 जुलाई का मॉडल है ये बिल्कुल अभी वैसी की वैसी है। मतलब वैसी का कंडीशन अगर दिखा देखें तो वैसे का वैसी है। अभी देखिए बैटरी नहीं था पिछले 6 महीने से इसका, इसके अंदर बैटरी ज़्यादा तुरंत स्टार्ट हो गया। इसको लेके चलेंगे हम वॉश के लिए, और फिर एक छोटा सा राइड लेंगे हम वही कैमरा से। छोटा सा राइड लेंगे उसी कैमरे से जो हमने माउंट किया हेलमेट पे। ठीक है, चलते हैं फिर। तो हम पहुंच गए हैं सर्विस सेंटर। अभी बाइक का नंबर आने वाला है। ये हमारे जितेंद्र भाई हैं, कल उन्होंने हमारा बाइक को वॉश किया था। आज भी आप करने वाले हैं। जून 2013 की बाइक है ये। लगभग 8 साल हो जाएंगे जून में इस बाइक को। और ऐसा नहीं कि वो ये सिर्फ सिंगल हैंड हो, ऐसा भी नहीं रही। कई लोगों ने इसको बहुत बेइज्जती से चलाया है, लेकिन फिर भी आज तक मैं नहीं मानता कि पंचर के अलावा कुछ हुआ हो। ठीक है, बाइक हमारा धुलने वाला है, और अभी हम जो है ना निकलेंगे, एक छोटा सा राइड लेंगे हम एक्शन कैमरे से। देखते हैं इसका यामा का जो है साउंड कैसा आता है कैमरे में। कल का ठीक था, थोड़ा सा मेरे को थोड़ा ज़ोर से बोलना पड़ेगा, तो माइक की ज़रूरत पड़ेगी नहीं जहाँ तक मुझे लग रहा है। देखिए, क्योंकि इस बाइक से मैं काफ़ी लॉन्ग राइड करने वाला हूँ, तो इसको भी ट्राई कर लेते हैं एक बार। ठीक है,
ये अच्छा है कि डिस्प्ले इसमें दिखाई दे जाता है कि हम क्या शूट कर रहे हैं। कैमरा ऑन ऑफ यहीं से है, सब सेटिंग यहाँ कर सकते हैं हम इस कैमरे से, सब कुछ। 1 मिनट 9 सेकंड की रिकॉर्डिंग हो चुकी है। ठीक है, चलते हैं। हाँ? Anywhere you go, give it on. Anywhere you said, anywhere. आज का मेन पर्पस है ये बाइक पे वॉइस चेक करना, क्योंकि रॉयल एनफील्ड का अपना आवाज़ बहुत ज़्यादा होता है। ये बाइक का ये थोड़ा साइलेंट बाइक है, इसमें आवाज़ इतना नहीं है। और जब इसको दूसरी रोड पे दूसरी स्पीड तो चेक करेंगे। वही हम करने वाले हैं। चलिए इतने करके आते हैं, क्योंकि छुट्टी हुई है यहाँ पे। यह है चिंचोटी, और देखिए ये चिंचोटी में भजन लाल का तबेला, ये फेमस है, इंडिया में तो फेमस है। क्योंकि यहाँ जो ना 1000 भैंस इधर है और 1000 भैंस इधर है। हाँ, कोई ऐसा सेलिब्रिटी नहीं जो यहाँ रुक के आए लस्सी वस्सी रसगुल्ले वसगुल्ले खा के नहीं जाए। मिल्क प्रोडक्ट हैं यहाँ पे इनके अपने। तो बहुत बड़ा तबेला है। तबेला मतलब डेयरी फार्म हाउस, डेयरी फार्म बोल सकते हैं। ये रोड है कॉमन। ये रोड जाता है चिंचोटी से सीधा भिवंडी होते हुए थाने। बहुत बिजी रोड है ये। इसमें ज़्यादा जो ना हैवी व्हीकल ज़्यादा चलते हैं, बड़े बड़े ट्रक। क्योंकि एक तरह बाईपास है ये, मुंबई जाने के लिए एक बाईपास है। तो आवाज़ आपको कैसा आ रहा है ये कमेंट करके बताओ यार। कोई कमेंट ही नहीं कर रहा। मालूम है कि व्यूज़ कम है, करो यार, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। आपका भाई थोड़ा सा क्योंकि मैं जब तक 1000 सब्सक्राइबर नहीं होंगे तो मैं नहीं जा पाऊँगा बाहर। बात समझ रहे हैं? मैं आपको पूरा ऑल इंडिया घुमाना चाहता हूँ बाइक से, लेकिन विदाउट 1000 सब्सक्राइब आई कांट डू। You have to subscribe, like, share, please. Anywhere you go, give it on. Anywhere you said, anywhere. अभी वाइजर बंद है, अभी मैं वाइजर खोलने वाला हूँ। अभी मैंने वाइजर खोल दिया है, तो साउंड में क्या डिफरेंस आता है वो देखना है।
वाइज़र खोल के तो शायद हम कभी कभी रह पाएंगे, ज़्यादा नहीं, कभी कभी खोलते हैं वाइज़र, तो मैं वैसे भी नहीं खोलता। अब कोई भी जब हेलमेट लगा दे तो वाइज़र बंद रहना चाहिए, फ़ायदा क्या फिर हेलमेट पहनने का। ये है कि लेकिन साउंड क्वालिटी थोड़ा चेक कर रहा हूँ, जो कि बहुत ज़रूरी है। वाइज़र और विदाउट वाइज़र। अभी मैं देखिए यहाँ पे काफ़ी साउंड है, और इधर ट्रक है, इधर ट्रक है, इंडस्ट्रियल एरिया है, तो कैसा आवाज़ आ रहा है ये चेक करना है। तो क्योंकि लॉन्ग राइड पे निकलने से पहले जितना चेक पे हम कर लें घर पे तो बेहतर है, मतलब बाद में क्या फिर दिक्कत होने वाली है। माइक मंगाना है, नहीं मंगाना है, क्या करना है। मुझे लगता है कि नहीं, ज़रूरत पड़ेगी नहीं माइक की, क्योंकि जहाँ बात करना है वहाँ थोड़ा हम बाइक को स्लो कर सकते हैं, और वाइज़र को ऑन ओपन और क्लोज कर सकते हैं। ये नहीं कि हमको 90 और 100 की स्पीड पे बात करनी है, तो ऐसा कुछ नहीं है। Anywhere you go, anywhere you go, give it all. Anywhere you say, anywhere you say. तो अभी मैं वाइज़र बंद करने वाला हूँ। अभी वाइज़र बंद हो चुका है। क्या डिफरेंस है साउंड में, मुझे लगता है अभी आवाज़ थोड़ा सा और अच्छा हो जाना चाहिए, क्योंकि जो है ना, जो मैं बोलता हूँ वो अभी एयर उसको नहीं काट रहा, मतलब सामने से हवा नहीं आ रहा, तो मैं अच्छा आराम से बोल पा रहा हूँ, तो आवाज़ थोड़ा क्लियर होना चाहिए। क्योंकि कैमरा कैसे कैच कर रहा है वो, एक तो वाटर प्रूफ केस में है, सेकंड हेलमेट के बाहर है, थर्ड मैं हेलमेट के अंदर से बोल रहा हूँ, लेकिन फिर भी वो कैच कर रहा है। बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी। Anywhere you go, anywhere you go, give it all. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. तो ये बच्चे दोनों अपने हैं, और स्कूल छूटा है। मुझे लग रहा था कि शायद काफ़ी अच्छा स्कूल है ये, महाराष्ट्र बोर्ड ज्ञानोदय मल्टीपर्पज स्कूल। थोड़ा महंगा है बट चलेगा। महंगा मीन्स फीस, अगर आपको फीस इसकी ज़्यादा नहीं है, बट जो वो एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस है ना, वो जो सब स्कूल करते हैं ऐसे ये भी करता है। बट क्या करेंगे यार, पढ़ाना तो है, हम भी पढ़े थे। Anywhere you go, anywhere you go, give it all. Anywhere you say, anywhere. तो हम अब पहुंच गए हैं अपने घर। बाइक भी वॉश हो गई है, एक छोटा सा राइड भी हुआ है कैमरे के साथ, एक्शन कैमरे के साथ, वाइज़र खोल के वाइज़र बंद करके। तो देखते हैं साउंड कैसी है।
चेक करेंगे, एडिट करेंगे, फिर बताना। आप भी बताओ यार कुछ, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।